हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल एम्पलीफायर रिपेयरिंग जोन। ये हमारा आहूजा कंपनी का SSB 120 वाट DP है USB सिस्टम। ये हमारा पैनल ख़राब हो गया था, इसलिए मैं अलग से माइक्रो ब्लूटूथ इसमें फिट कर दिया है फ्रेंड्स। इसमें जो हमारा समस्या थी, ये देखिए 18-15 ऑडियो ट्रांजिस्टर, ये हमारा लीकेज हो गया था। ये प्रॉब्लम, इसका साउंड पूरा जीरो पे भी सड़सड़ाहट की आवाज़ आ रही थी। ये देखिए, इस बोर्ड पे हमने एक नया लगाया है, ये देखिए। ये देखिए फ्रेंड्स, पहले हमने यहाँ पे खोल के चेक कर लिए हैं। ये देखिए, ऑडियो वायर हमारा जो सिग्नल इसमें हमारा बोर्ड में मिल रहा है, यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर मैंने पहले फर्स्ट में खोल के चेक कर लिए थे। इसको हटाने से भी हमारा साउंड सड़सड़ाहट के मिल रहा था, इसलिए मैंने ड्राइवर बोर्ड पे चेक किए तो ये ट्रांजिस्टर हमारा फॉल्ट निकला। इसको हमने बदल दिए हैं। ब्लूटूथ हमने मोबाइल से कनेक्ट कर दिया है फ्रेंड्स। अब इसको चलाते ही देखिए, वॉल्यूम हमारा खुला हुआ है, मास्टर भी और ब्लूटूथ का भी। ये देखिए, हम अब ब्लूटूथ खोल के चलाएंगे। ये देखिए, हमारा सॉन्ग भी बजने लगेगा। देखिए, चैनल पर नए हो तो फ्रेंड्स चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नए नए वीडियो के साथ बहुत जल्द मिलते रहेंगे। फिलहाल यहीं पे